फाइनली गाइस हमारा पार्सल आ रहा है। हमारा पार्सल अब इसको करते हैं हम लोग अनबॉक्स। ये रहा हमारा मिनी। तो फाइनली गाइस मेरा माइक का अनबॉक्सिंग हो चुका है। गाइस वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज का ब्लॉग बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। मैंने ऑर्डर किया था एक सामान जो आज उसका डिलीवरी है। तो फिलहाल मैं नहा धोवा कर रेडी हो चुका हूँ और चलते हैं, देखते हैं कितने बजे हमारा पार्सल आने वाला है। चलिए आप लोगों को भी दिखाते हैं मैं अपना पार्सल कैसा है। मैं अभी अपने घर पे हूँ, चलते हैं बाहर और देखते हैं बाहर का माहौल। आप लोगों को भी दिखाते हैं कैसा है आज का माहौल। फाइनली गाइस हमारा पार्सल आ चुका है। अब मैं आप लोगों को उसका अनबॉक्सिंग करके दिखा रहा हूँ वो कैसा है। चलिए शुरू करते हैं पार्सल का अनबॉक्सिंग। तो ये रहा हमारा पार्सल, अब इसको करते हैं हम लोग अनबॉक्स। चलिए इसको भी पैकिंग हम खोलते हैं और देखते हैं कैसा है हमारा पार्सल। ये रहा हमारा मिनी माइक, हमारा वारंटी कार्ड, और ये रहा आईफोन का केबल, और ये है हमारा माइक, और ये है टाइप सी, और इसमें है इसमें लगता है चार्जर। इसमें रहा टाइप सी केबल। आप लोगों को इसका हम आवाज़ भी टेस्ट कराएंगे कैसा इसका आवाज़ है, कैसा इसमें आता है। तो फाइनली हमारा पार्सल अनबॉक्स हो चुका है। अब इसका हम लोग आवाज़ टेस्ट करेंगे कैसा इसका आवाज़ है। चलिए फटाफट इसका आवाज़ भी टेस्ट करके आप लोगों को सुनाते हैं कैसा इसका आवाज़ है। तो फाइनली गाइस मेरा माइक का अनबॉक्सिंग हो चुका है और ये माइक का टेस्ट है आवाज़। आप लोगों को इसका आवाज़ कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमारा मिनी माइक का यही था आज का ब्लॉग। हम मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में नए माइक के साथ। तो हमारा माइक कैसा लगा, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।